सेना ने जूम नाम के अपने हमलावर डॉग को घर के अंदर भेजा जहां आतंकी छिपे थे। जूम ने पहचान करने के बाद आतंकियों पर हमला बोल दिया। आतंकियों ने जूम पर 2 गोलियां चला दी। जूम लड़ता रहा और अपना काम पूरा किया। इसके बाद घर में छिपे दोनों आतंकवादियों को ढेर कर दिया गया। आपको बता दें कि इस ऑपरेशन में जूम बुरी तरह से घायल हो गया। अधिकारियों ने जानकारी दी है कि इस बहादुर डॉग को सेना के पशु चिकित्सालय में भर्ती कराया गया है।